गाइस मेरे साथ इतना धोखा होता है यार, क्या बताऊँ आपको। ये देखो इतना तेज से बारिश होने लगा। जब भी थोड़ा सा काम था विंडो में, उधर ब्लॉक व्लॉक लगाना था, तो हम लोग सोचा, सब लोग मिल बोला कि जल्दी जल्दी कर दो थोड़ा, तो थोड़ा पहले निकल जाएंगे। हो जाएगा तो जल्दी निकल जाएंगे, थोड़ा 1 घंटा पहले छुट्टी कर देंगे। पूरा उल्टा हो गया। जब भी ऐसा कुछ होता है भाई, सोचता हूँ काम थोड़ा जल्दी जल्दी करके और ख़त्म करूँ, तभी बारिश आ जाता है। तो हमेशा मेरे साथ ऐसा ही होता है।